हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ अस्मिता। इस वीडियो में हम देखेंगे वॉवेल साउंड्स। तो जैसे कि हमें पता है देयर आर 5 वॉवेल्स A, E, I, O, U। हर वॉवेल के 2 साउंड्स होते हैं, एक होता है शॉर्ट साउंड और दूसरा होता है लॉन्ग साउंड। तो इस वीडियो में हम देखेंगे वॉवेल ए के 2 साउंड, शॉर्ट साउंड और लॉन्ग साउंड। जैसे कि हम यहाँ देख रहे हैं लेटर ए के 2 साउंड्स है, शॉर्ट साउंड और लॉन्ग साउंड। तो शॉर्ट साउंड का मतलब होता है साउंड ऑफ लेटर। तो लेटर ए का साउंड है ए, फॉर एग्जाम्पल एप्पल, एंट। अब हम देखेंगे लॉन्ग साउंड। तो लॉन्ग साउंड का मतलब होता है नेम ऑफ लेटर। तो लेटर ए का नेम है ए, एग्जाम्पल डेट, एयर। यहाँ पर हम लेटर ए को ए कहते हैं जो कि उसका लॉन्ग साउंड है। तो लेटर ए का शॉर्ट साउंड है ए और उसका लॉन्ग साउंड है ए। अगर आपको लेटर्स के शॉर्ट साउंड पता नहीं है तो आप मेरा लर्न कंप्लीट फोनिक्स ये वीडियो देखिए। वहाँ पर मैंने सभी लेटर्स के शॉर्ट साउंड बहुत आसान तरीके से एक्सप्लेन किए हुए हैं। अब हम देखेंगे लॉन्ग साउंड ऑफ ए। यहाँ पर मैंने 3 टाइप्स के वर्ड्स एक्सप्लेन किए हैं जहाँ पर हम लेटर ए को ए कहते हैं। तो फर्स्ट टाइप है साइलेंट ई वर्ड, एग्जाम्पल गेट, लेट। साइलेंट ई वर्ड का मतलब होता है अगर किसी वर्ड में लास्ट लेटर वॉवेल ई है और उसके आगे एक कॉन्सोनेंट और उस कॉन्सोनेंट के आगे अगर एक वॉवेल है तो उस वॉवेल का लॉन्ग साउंड यूज़ करते हैं और ई को साइलेंट रखते हैं। जैसे वर्ड गेट में एंडिंग लेटर है वॉवेल ई और उसके आगे एक कॉन्सोनेंट है टी और कॉन्सोनेंट टी के आगे वॉवेल ए है, तो हम वॉवेल ए का लॉन्ग साउंड ए यूज़ करते हैं और लेटर ई को साइलेंट रखते हैं। और इस वर्ड को हम ग ए ट, गेट ऐसे रीड करते हैं। सेकेंड टाइप एग्जाम्पल है फेल, रेन। यहाँ पर फेल और रेन में वॉवेल ए और वॉवेल आई, ये 2 वॉवेल एक साथ आए हैं। जब 2 वॉवेल्स एक साथ आते हैं तो फर्स्ट वॉवेल का लॉन्ग साउंड यूज़ करते हैं और दूसरे वॉवेल को हम साइलेंट रखते हैं। इसलिए हम फेल वर्ड को फ ए ल ऐसे रीड करते हैं, र ए न ऐसे रीड करते हैं। यहाँ पर हम वॉवेल ए का लॉन्ग साउंड यूज़ करते हैं और लेटर आई को साइलेंट रखते हैं। थर्ड टाइप एग्जाम्पल है वे, प्ले। यहाँ पर ए के साथ वाई है। अगर ए वाई एक साथ में आते हैं तो हम यहाँ पर ए का लॉन्ग साउंड यूज़ करते हैं और वाई को साइलेंट रखते हैं। इसलिए हम वर्ड वे को व ए वे और प्ले को प्ल ए प्ले ऐसे रीड करते हैं। यहाँ पर हम ए का लॉन्ग साउंड ए यूज़ करते हैं और वाई को साइलेंट रखते हैं। वॉवेल ए आई और वॉवेल ए वाई ए वॉवेल डायग्राफ्स है। आप बस ए बात याद रखिए, अगर किसी वर्ड में ए आई और ए वाई ए वॉवेल डायग्राफ्स आते हैं, हम वॉवेल ए का लॉन्ग साउंड ए यूज़ करते हैं और दूसरे वॉवेल को हम साइलेंट रखते हैं। तो ए हुए लेटर ए के 2 साउंड, शॉर्ट साउंड ए और लॉन्ग साउंड ए। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको वॉवेल ई के साउंड बताऊंगी। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं मिलेगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।